तो हेलो गाइज, आज हमने सबसे पहले नूरी मुर्गी के लिए यहाँ पे फीड तैयार की और जो हम इसे फीड तैयार करके डाल रहे हैं उसका रिज़ल्ट हमें काफ़ी अच्छा मिल रहा है, क्योंकि बच्चे 18 दिन के हो गए हैं और काफ़ी अच्छी ग्रोथ यहाँ पे कर रहे हैं। उसके बाद हमने यह जो यहाँ पे बड़े चिक्स निकाल दिए, बड़े चिक्स बाहर आ गए हैं। और दोस्तों, इन्हें भी हम अच्छी डाइट यहाँ पे देने की कोशिश कर रहे हैं। आप इनकी हाइट वगैरह देख के अंदाज़ा लगा सकते हो, हम इसे जितना हो सकता है अच्छी डाइट दे रहे हैं। यहाँ पे सभी चिक्स है जो हाइट यहाँ पे इंक्रीज़ कर रहे हैं। इसके बाद हम है जो चीनी मुर्गी के पास गए। चीनी मुर्गी को अंडों पर बैठे हुए 15 दिन कंप्लीट हो गए हैं। इसे हमने उठाकर बाहर निकाला। हमें लगता है कि इसे अंडों पर बैठाना हमारा वेस्ट हो गया है। एक हफ्ता रह गया, देखते हैं बच्चे निकालती है या नहीं निकालती। इसके बाद हमने जावा मुर्गा यहाँ पे बाहर निकाला। जावा मुर्गे की थोड़ी सी कंडीशन पहले से बेहतर है। चीनी मुर्गी दाना यहाँ पे खा रही है, लेकिन जावा मुर्गा दाना नहीं खा रहा है। जावा मुर्गा थोड़ा सा यहाँ पे अभी भी बीमार ही चल रहा है। इसके बाद हमने है जो यहाँ पे छोटे चूज़ों को छोड़ा। छोटे चूज़े यहाँ पे बाहर आ गए हैं। ये एक्टिव हैं लेकिन स्लो ग्रोथ कर रहे हैं, बहुत ही स्लो ग्रोथ है इनकी। इसके बाद हमने जावा मुर्गे को थोड़ी सी हरी सब्जियाँ काट के खिलाई। ये खा रहा है। हम सोचते हैं कि इसकी कंडीशन थोड़ी सी बेटर हो जाए। हमने इसकी फीड वगैरह, दाना वगैरह सब कुछ बंद कर रखा है। इसे सिर्फ हरी सब्जियाँ खिला रहे हैं ताकि ये जल्दी ठीक हो जाए। उसके बाद हमने है जो यहाँ पे छोटे चूज़ों को दाना डाला है यहाँ पे, और ये खा रहे हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को